अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, सब ठीक ठाक हैं। अच्छा, इस वीडियो में हम आपको घर में छत के ऊपर बर्ड्स या पैरट रखने का शेड बनाने का तरीका बता रहे हैं। ये सिंपली तरीका है जिसमें आप अपना घर में भी आराम से शेड बना सकते हैं और अपना कोई भी बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। ये दोस्तों बहुत अच्छा कारोबार है और बहुत से लोगों ने अपने घर की छत के ऊपर ये स्टार्ट किया बताया गया है। थैंक यू।